दावते खिताब देन लगा। पिछलिया सर्दियों के अंदर शेख साहब अपने को तशरीफ लेके आए हैं, हुण भी सर्दियों के अंदर ही जनाब मुड़ तशरीफ लेके आए ने। दुआ करो इस तरह मेला लगता रहे, नबी अलैहिस्सलाम दी महफल वसदी रहे। इंशाल्लाह अगले साल भी ये तशरीफ लियाउणगे इस मस्जिद के अंदर। दावते खिताब देना कंजवाणी तो आए हुए मेहमान साढ़े हाफिज नफीस रहमान इजाज साहब। नारे तकबीर हाफिज नफीस रहमान इजाज साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني فهما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون كتي رب پیارے آلی جنت تیار आजा आजा कर ले तू अल्लाह नाल प्यार कीती रब प्यारे आली जन्नत तैयार आजा आजा कर ले तू अल्लाह नाल प्यार उच्चे उच्चे सोने सोने कोठियां महल ने खिदमत ली तेरे गिल मान पल पल ने उच्चे उच्चे सोने सोने कोठियां महल ने खिदमत ली तेरे गिल मान पल पल ने खान नू तेरे लई मिठे सोने फल ने खान नू तेरे लई मिठे सोने फल ने किते केला किते अंब किते वेखनार आजा आजा कर ले तू अल्लाह नाल प्यार
ਕੀਤੀ ਰੱਬ ਪਿਆਰਿਆਂ ਲਈ ਜੰਨਤ ਤਿਆਰ ਆਜਾ ਜਾ ਕਰ ਲੈ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇਰੇ ਪੀਣ ਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਤੇਰੇ ਖਾਣ ਲਈ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇਰੇ ਪੀਣ ਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਤੇਰੇ ਖਾਣ ਲਈ ਸੋਨੇ ਦੇ ਪਲੰਗ ਤੇਰੇ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਨ ਲਈ ਰੇਸ਼ਮੀ ਲਿਬਾਸ ਤੇਰੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਾਣ ਲਈ ਰੇਸ਼ਮੀ ਲਿਬਾਸ ਤੇਰੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਾਣ ਲਈ ਹਾਰ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਆਜਾ ਜਾ ਕਰ ਲੈ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਔਰ ਉੱਡਣ ਵਾਲੇ ਊਠ ਘੋੜੇ ਤੇਰੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਨਗੇ ਉਹ ਜੰਨਤ 'ਚ ਉਡਾਰੀਆਂ ਭੁੱਲ ਜਾਸੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਤੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਸੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਹਾਰ ਆਜਾ ਜਾ ਕਰ ਲੈ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਕਿਬਰਿਆਈ ਬੜਾਈ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਅੱਲਾ ਅਹਕਮੁਲ ਹਾਕਿਮੀਨ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਖਾਸ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਆਕਾਏ ਦੋ ਜਹਾਂ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਇਮਾਮੁਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਖਾਸ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਾਨਦਾਰ ਅਤੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਖਿਤਾਬਾਤ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਲੈਣ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਬਿਲ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਗੁਰਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੋਜਰੇ ਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਬਦੁਲ ਖਾਲਿਕ ਤਾਹਿਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਜਾਨਦਾਰ ਅਤੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਖਿਤਾਬ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾ ਲੈਣ ਉਹਨ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਆਏ ਹਾਂ ਚੁੱਕੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਦਈਏ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਹੈ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਸੁਣ ਸੁਣਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਐਤ ਕਰੀਮਾ ਤੁਸਾਂ ਅਹਬਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਸ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੋਮਿਨ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਮਾਨ ਹੈ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਰਲ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਈਏ ਨਾ ਅਤੇ ਅਚਾਨਕ ਕੋਈ ਉੱਤੋਂ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਯਾਰ ਉਹਨੇ ਹੀ ਅਜੇ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਮਾਨ ਹੈ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਂਗਾ ਔਰ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਫਾਇਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਅਲੀ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਲਾ ਉਨੱਬੀਉਕੁਮ ਬਿਖੈਰੀ ਅਮਾਲਿਕੁਮ ਐ ਮੇਰੇ ਸਿਹਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਐਸੇ ਅਮਲ ਦੀ ਖਬਰ ਨਾ ਦੇਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਈ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਲਾ ਕਈ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਈ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲਾ ਹੈ ਇਤਨਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲਾ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹਾਦ ਕਰੇ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਫਜ਼ਲ ਅਮਲ ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੀ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਨਾ ਅਤੇ ਚਾਂਦੀ ਖਰਚ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਨਾ ਅਤੇ ਚਾਂਦੀ ਖੈਰਾਤ ਕਰ ਦੇ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਅਫਜ਼ਲ ਅਤੇ ਆਲਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੇ ਅਮਲ ਦੀ ਖਬਰ ਨਾ ਦੇਵਾਂ ਤਾਂ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨੁੱਲਾਹੀ ਅਲੈਹਿਮ ਅਜਮਾਈਨ ਅਰਜ਼ਾ ਕਰਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮਹਬੂਬਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅਮਲ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਵੀ ਆਲਾ ਬੁਲੰਦੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਵੀ ਆਲਾ
इस नालों भी आला कोई बंदा अल्लाह दी राह दे अंदर जिहाद करे, इस नालों भी आला कोई बंदा अल्लाह दी राह दे अंदर सोना ते चांदी खर्च करे। सोने महबूबा क्यों नहीं, जरूर सानू ऐसे अमल तो आगाह करो। तो आप फरमाते ने काला जिक्रुल्लाह, वो अमल है अल्लाह ताला दा जिक्र करना। और जिक्र दी फजीलत पता की है, नमाज ते एक दिन के अंदर पांच मरतबा फर्ज है। कोई भी अमल है उनकी गिनती महदूद है या उनका वक्त मखसूस है। जे नमाज है ते उनकी गिनती महदूद है, पांच नमाजा एक दिन के अंदर फर्ज है। रमजान के रोजे ने ते एक महीना गिनती महदूद है। इसी तरह अगर जकात है वो एक साल तो बाद वो भी जो माल निसाब नू पहुंच जाए, यानी वक्त मखसूस है। हज ते जिंदगी के अंदर एक मरतबा फर्ज है। हर अमल का कोई ना कोई वक्त महदूद है, वक्त खास है या गिनती महदूद की गई है। लेकिन जदों जिक्र दियां वारियां आईयां ते अल्लाह ने यह नहीं किया कि यह महदूद है, ये मखसूस है, किसी खास वक्त के अंदर मखसूस है, या यह नहीं फरमाया कि इनकी इन्नी गिनती जड़ी खास कर दी गई है। बल्कि जदों है ने बाज़ ऐसे अमल जिन्हां की गिनती महदूद है, लेकिन जदों आम जिक्र दियां वारियां आईयां ना आम, तो पता है अल्लाह के कुरान ने की ऐलान फरमाया, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़िकरुल्लाह ज़िकरन कसीरा। अल्लाह पाक दे कुरान ने ऐलान फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने ऐ ईमान वाले हो अल्लाह पाक का जिक्र करना, जे आमनु ज़िकरुल्लाह ज़िकरन कसीरा। ऐ ईमान वाले हो अल्लाह पाक का जिक्र करना जे, और जिक्र भी ज्यादा करना जे, ज़िकरन कसीरा। अल्लाह जी बंदे पूछते ने जिक्र कदों करना है, जदों मौका मिल जाए जिक्र करना। अल्लाह पाक दा जिक्रन कसीरा, ज्यादा ज्यादा जिक्र करना है। तेरा टाइम लग जाए सुबह दे वक्त, तेरा टाइम लग जाए अल्लाह पाक दा जिक्र करना शुरू कर दे। तेरा टाइम लग जाए दोपहर दे वक्त, टाइम लग जाए अल्लाह पाक दा जिक्र करना शुरू कर दिया कर। जदों मौका मिल जाए अल्लाह पाक दा जिक्र करना शुरू कर दियो। आ मनुज़कुरुल्लाह ज़िकरन कसीरा, अल्लाह फरमांदे ने ईमान वालियो मेरा जिक्र करना ते कसरत दे नाल जिक्र करना, ज्यादा ज्यादा जिक्र करना। अल्लाह जी जिक्र दा फायदा की होएगा, असी जिक्र करांगे मिलेगा की? फरमाया फज़कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। जिक्र दा पहला फायदा एवे, तू रब दा जिक्र करेगा ते रब तेरा जिक्र करेंगे, तू रब नू याद करेगा ते रब तैनू याद करेंगे। यार किड़ा वो बंदा खुशकिस्मत होएगा जिन्हू रब खुद याद करेंगे। अल्लाह फरमाते ने मेरे बंदे मैनू याद करेगा ते मैं तैनू याद करांगा, जे तू जमीन ते मैनू याद करेगा मैं अरशे बरी ते तैनू याद करांगा, जे तू बंदियां दे अंदर मेरा जिक्र करेगा मैं अरशे बरी ते बैठ करके अपने फरिश्तियां दे अंदर तेरा जिक्र शुरू कर देवांगा, मैं तैनू याद करना शुरू कर देवांगा। और पता जी अल्लाह नू याद करन दे फायदे की ने? अल्लाह पाक दा जिक्र अपनी जुबान ते करेगा, अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर दे, अल्लाह तेरिया मुश्किलां आसान फरमा देंगे। अपनी जुबान नू अल्लाह पाक दे जिक्र दे नाल तर कर ले, तर कर ले, इंदा फायदा ए होएगा अल्लाह पाक तेरे गुनाह माफ कर छड़ेंगे, अल्लाह पाक तेरी मुश्किलें आसान फरमा देंगे, और अल्लाह पाक तेरे दुख तकलीफों तो बरी कर देंगे। जो तू चाहना है मेरा काम हो जाए। अल्लाह पाक दा जिक्र करना शुरू कर दे, अल्लाह मुसीबतां डाल देंगे, दुख डाल देंगे, अल्लाह तंगियां खत्म कर देंगे। जे तू चाहना अल्लाह पाक नू राजी करना चाहना है, अल्लाह पाक तेरे ते राजी हो जाएंगे। और ये जिक्र
जिक्र दिया बरकत जिक्र दिया फजीलत आए वे अल्लाह पाक का जिक्र करेगा ते अल्लाह तेरे बिगड़े काम सवार देंगे। बोलो सारे बिगड़े काम सवार वाला कौन है? अल्लाह पाक दी जात है जो बिगड़े काम सवार दिए बिगड़े सारे काम बनांदा अल्लाह ए माड़े आंदी गल बनांदा। बोलो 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 जिन्हां दे काम अल्लाह बनांदा उची को माड़े आंदी गल बनांदा बिगड़े सारे काम बनांदा अल्लाह ए माड़े आंदी गल बनांदा अल्लाह ए तू मैनू याद कर मैं तैनू याद करां तू मैनू याद कर मैं तैनू याद करां विच कुरान दे खुद फरमांदा अल्लाह ए माड़े आम दी गल बनांदा अल्लाह ए। और जिक्र दे फायदे अल्लाह पाक जिक्र दी वजह करके रोजियां भी देंदा जे ते अल्लाह रोजियां दे अंदर बरकतां भी पा छड़दा जे ओ पत्थरां दे विच कीड़े नू कोई फिकर नहीं पत्थरां दे विच कीड़े नू कोई फिकर नहीं थां थां ते रिजक पुछांदा अल्लाह ए माड़े आंदी गल बनांदा अल्लाह ए बिगड़े सारे काम बनांदा अल्लाह ए माड़े आंदी गल बनांदा अल्लाह ए। अल्लाह पाक दा कुरान फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। और जिक्र दे फायदे जिक्र दे फायदे अरशां वाले रब दा जिक्र करोगे अल्लाह पाक तेरे मेरे गुनाह माफ कर छड़नगे जे जिक्र करांगे। आइए हदीसे पाक समात फरमाओ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया एक जिक्र दा फायदा ए भी जे जेड़ा बंदा अल्लाह पाक दा जिक्र करदा अल्लाह पाक उस बंदे दे गुनाह माफ कर छड़दा जे। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ऐ मेरे सहाबा ऐ मेरे सहाबा जेड़ा बंदा एक वजीफा करदा सुभान अल्लाह व बिहमदिह व सुभान अल्लाह लजीम आ फरमांदे ने मेरे सहाबा जेड़ा बंदा है वजीफा करदा जे जेड़ा बंदा है वजीफे नु अपना लैंदा जे ऐ वजीफा अपनी जुबान ते जारी कर लैंदा बार बार ऐ वजीफा पढ़दा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जगां दे पीर फरमांदे ने उस बंदे दे गुनाह भावे समंदर दी झग जितने होणगे अल्लाह पाक उस बंदे दे गुनाह जिक्र दी वजह करके उस बंदे दे गुनाह माफ फरमा छड़नगे। जेड़ा बंदा जिक्र करदा जिक्र और जिक्र दे फायदे जिक्र दे फायदे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ऐ जिक्र दा फायदा सुनिया जो जगां दे पीर फरमांदे ने जेड़ा बंदा फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़दा है फजर तो बाद फिर बैठा रहिंदा जिक्र अज़कार करदा अपनी जुबान ते जिक्र नू जारी कर लैंदा अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र करना शुरू कर देंदा है फजर दी नमाज तो बाद बैठ करके अल्लाह पाक दीयां तस्बीहां करनियां शुरू कर देंदा अल्लाह पाक दीयां हमदां ते सनावां पढ़नियां शुरू कर देंदा। जगां दे पीर फरमांदे ने जदों तक सूरज नहीं चढ़ जांदा जिक्र करदा रहिंदा जिक्र अज़कार करदा रहिंदा और जदों सूरज चढ़ जांदा उस तो बाद दो रकत नफल अदा कर लैंदा। जगां दे पीर फरमांदे ने इस जिक्र दी वजह करके इन्हां दो नफलां दी वजह करके अल्लाह पाक उस बंदे नूं मुकम्मल हज ते उमरे दा सवाब अता कर छड़दे ने। किन्ने फायदे किन्ने फायदे जिक्र दे फायदे आओ ना जिक्र दे फायदे सुन लो। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा जिक्र करदा जिक्र अल्लाह पाक उस बंदे दी दुआ कदे रद्द नहीं जे कर दे। यार तेरे मेरे बड़े शिकवे ने मौलवी साहब कारी साहब मौलाना साहब दुआवां करदे बड़े वेले गुजर गए कारी साहब दुआ की कबूलियत नज़र नहीं आती जुबान ते जनाब जिक्र जारी कर लै जे चाहना तेरिया
दुआवां कबूल हो जान। अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर ले, जे चाहना तेरे उठे हथां दा मुल पै जाए। अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर ले, जे चाहना तेरी हरकत कर दी जुबान दा मुल पै जाए। अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर ले। नबी अली सलाम तो सलाम दे कोले कान वाला आया, आकर गर्जा कर दे, सोनिया महबूबा ऐसा अमल दसो ना जड़ा मेरे वास्ते काफी हो जाए, मेरे वास्ते काफी हो जाए। नबी पाक अली सलाम तो सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे सियाबी अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर ले, पढ़िया करना सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐ मेरे सियाबी अपनी जुबान ते जिक्र जारी कर ले। इस सियाबी ने वजीफे लेने ते चलना शुरू कर दिता। दोबारा वापस आया, आकर गर्जा कर दे, सोनिया महबूबा इते सारिया तारीफा अल्लाह पाक दिया है, इते सारिया हमदा ते सनावा अल्लाह पाक दिया है। सोनिया महबूबा कुछ मेरे वास्ते भी दसो ना, मेरे वास्ते भी कुछ दसो ना, मैं की मंगना अल्लाह कोलो मेरे वास्ते जो काफी हो जाए। इते सारिया तारीफा अल्लाह पाक दिया हमदा ते सनावा ने। नबी पाक अली सलाम तो सलाम फरमाते ने, ऐ मेरे सियाबी ऐ जिक्र करदा जा, ऐ जिक्र करदा जा, अपनी जुबान ते ऐ जिक्र नु जारी कर ले। जिक्र करना तेरा काम है, जिक्र दी बदौलत अता कर देना अरशां वाले रब दा काम है। तेरे मेरे बड़े शिकवे ने कारी साहब, दुआवां करदे आ बड़े वेले गुजर गए यार, तेनू तरीका मैं दस देना, अमल करना तेरा काम है। जे तू चाहना तेरी दुआ कबूल हो जाए, जे तू चाहना तेने उठे हत्तां दा मुल पै जाए। यार आना दो नवल पढ़ के बह जा, अपनी जुबान ते अल्लाह पाक दा जिक्र जारी कर लै, अपने रब दियां हमदा ते सलावां पढ़नियां शुरू कर दे। कोई घंटा डेढ़ बह करके रब नू मनाना, रब दा जिक्र करना, रब का जिक्र करता जा, कोई वजीफा ले ले, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह व बिहम्दी व सुबहान अल्लाह लाजीम। कोई वजीफा ले ले, अपनी जुबान ते जारी कर ले, ते पढ़ना शुरू कर दे, पढ़ता जा पढ़ता जा। कोई घंटा डेढ़ बह करके जिक्र अजकार करके फिर अपने हाथों नू उठा ले, अपने रब दे कोलो मंगना शुरू कर दे, दुआ शुरू कर दे। मेरा ईमान है तेरे हाथ बाद दे अंदर थले आणगे, अल्लाह तेरी दुआ नू पहले कबूल कर लेंगे। ऐ जिक्र दे, जिक्र दियां बरकतां, जिक्र दे फायदे, आओ ना जिक्र दे फायदे। ये अपने वास्ते नहीं, नबी पैगंबर भी जिक्र कर देगा। हजरत दे मूसा पैगंबर अल्लाह पाक दे बड़े लाडले प्यारे नबी, मेरे अल्लाह पाक दे बड़े लाडले दे महबूब नबी ने। हजरत दे मूसा पैगंबर अल्लाह पाक दे सामने आ जाते, हम कलाम होने वाले अल्लाह पाक दे सामने आए ने, अल्लाह दे नाल हम कलाम होए ने। अल्लाह मैं भी जिक्र करना चाहना, मैं भी को वजीफा दो ना, मैं भी चाहना, मैं भी तेरा जिक्र करा। अल्लाह फरमाते ने, ऐ मूसा पैगंबर जे मेरा जिक्र करना चाहना है, जे चाहना है मेरिया तस्बीहां पढ़ना चाहना है, ऐ मूसा पैगंबर अपनी जुबान ते ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना शुरू कर दे। ऐ मूसा पैगंबर जे तू चाहना मेरिया हमदा ते सनावा पढ़ना चाहना है, ऐ मूसा पैगंबर ला इलाहा इल्लल्लाह दा वजीफा पढ़ना शुरू कर दे। हजरत मूसा पैगंबर लाडले नबी ने ना, ते लाडले नबी ने अपने रब नू कहन लगे, अल्लाह जी इते जिक्र सारी दुनिया पई कर दिए, इते सारिया मखलूकां पई कर दिया, अल्लाह मैं तेरा नबी हाँ, ते मैनू कोई खास जिक्र दियो ना, मैनू कोई खास तोहफा दियो ना। अल्लाह फरमाते ने, ऐ मूसा पैगंबर तू नहीं जानता, ऐ मूसा पैगंबर इस जिक्र की फजीलत नू तू नहीं जानता। ऐ मूसा पैगंबर एक पासे सत जमीना ते सत आसमान एक पलड़े दे अंदर रख दिते जान, और दूसरे पासे कल्ला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह रख दिता जाए। सत आसमान ते सत जमीना दे नालो ए अमल फजीलत वाला है। केड़ा कलमा है जी? ला इलाहा। पढ़ लो इंशाल्लाह खर्चा होएगा तो मेरा जे परचा होएगा तो वह भी तुसी पढ़ो। की पढ़ना है? ला इलाहा इल्लल्लाह। जे सी जिक्र करांगे
जिक्र की वजह करके साढ़े गुनाह माफ हो जाएंगे, जिक्र की वजह करके अल्लाह साढ़े कबीरा सगीरा गुनाह माफ करेंगे, अल्लाह बरकत देंगे। और जे चाहते हो ना रब न मनाना, तो यार अपने रब न मनाने का आसान तरीका है अपनी जुबान से अल्लाह पाक का जिक्र जारी कर लो। जो जिक्र करते जाओगे तो रब राजी हो जाएगा, और राजी होकर फिर अल्लाह ताला अपने बंदियां भी राजी करता। जे पता है किवें, जो फरिश्ते आते ना जमीन पर सैरो तफरी करने वास्ते, तो फरिश्ते वेंदे ने कि बंदे की करते पे ने, जो बंदे नेक काम करते होंगे, बंदे नमाज पढ़ते होंगे, अल्लाह ताला का जिक्र करते होंगे, तो फरिश्तिया जाके वही दसना है ना। तो जो फरिश्ते उत्ते जाते हैं अल्लाह पाक फरमाते हैं, ऐ मेरे मलाइका ऐ मेरे फरिश्ते कितों आए हो? अल्लाह जी जमीन ते गए सां तेरे बंदे वेखे ने। अल्लाह फरमाते ने मेरे बंदे की करते पै सन? फरिश्ते मेरे बंदे की करते पै सन? अल्लाह तेरे बंदे एक बस्ती के अंदर जमा सन, अल्लाह उस बस्ती के अंदर तेरे नबी दियां गल्लां करदियां पै करते पै सन, अल्लाह तेरे दीन दियां गल्लां करते पै सन। अल्लाह पाक फरमान के की कहिंदे सन? अल्लाह उत्ते बंदे कहिंदे सन, अल्लाह तू पाके सुबहान अल्लाह दे विरद करदे सन। अल्लाह फरमान के होर की कहिंदे सन? अल्लाह तेरे बंदे तेरा जिक्र करदे पै सन, तेरे नबी दियां गल्लां करदे पै सन। अल्लाह फरमान के मेरे बंदे की चाहते सन? अल्लाह तेरे बंदे जिक्र करदे सन, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह फरमान गया मेरे फरिश्ते बंदे की चाहते सन? सुबहान अल्लाह कह करके की चाहते सन? अल्लाह तेरे बंदे सुबहान अल्लाह दा विरद पै करते सन। अल्लाह फरमान गए मेरे बंदे की चाहते ने? अल्लाह तैनू पाक कहिंदे ने, पाक पाक कहिंदे ने, अल्लाह तैनू पाक कहिंदे ने। अल्लाह फरमांदे ने, ऐ मेरे फरिश्तो गवाह हो जाओ मेरे बंदे मैनू पाक कहिंदे सन, जाओ फरिश्तो गवाह हो जाओ मैं अपने बंदियां नू गुनाहां तो पाक कर छड़िया जे। ए जिक्र की वजह करके। और अल्लाह पाक फरमान के मेरे फरिश्ते की कहते सन? अल्लाह तेरे अल्लाह पाक फरमान के मेरे बंदे की कहते सन? अल्लाह तेरे बंदे अस्तगफिरुल्लाह दा वजीफा करते सन, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते सन। अल्लाह फरमान के अस्तगफिरुल्लाह पढ़ के चाहते की सन? अल्लाह तेरी जहन्नम तो पनाह मंगते सन। अल्लाह फरमान के मेरे फरिश्ते मेरे बंदे जहन्नम तो पनाह मंगते सन, ते गवाह हो जाओ मैं अपने बंदियां नू जहन्नम तो आजाद कर छड़िया जे। अल्लाह फरमान के होर की जानते सन? अल्लाह तेरे बंदे तेरा शुक्र करते सन, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ करके तेरा शुक्र करते सन। अल्लाह फरमान के ऐ मेरे बंदियो ऐ मेरे फरिश्तियो मैं अपने बंदियां ते राजी हो गया वा, मेरा शुक्र करते सन, मैं अपने बंदियां ते राजी हो गया वा। अल्लाह किस वास्ते राजी हो गए हो? मेरे बंदे मेरा शुक्र करते ने ते चाहते की ने? अल्लाह तेरी जन्नत चाहते ने। अल्लाह फरमान गए जाओ मेरे फरिश्ते गवाह हो जाओ मैं अपने बंदियां ते जन्नत नू वाजब कर छड़िया जे। आखरी गल आखरी गल यार जिक्र दी वजह करके अल्लाह पाक नू मना लो ना, पता नहीं केड़े मोड़ ते साड़ियां सावां दियां डोरियां टुट जानियां। आओ ना अपने रब नू मना लईए, अपने रब दे कोलों तौबा कर लईए। आ जा बंदिया रब नू मना ले, अल्लाह दे नाल प्यार पा ले। आ जा बंदिया रब नू मना ले, अल्लाह दे नाल प्यार पाले। कर ले तौबा कर ले तौबा कर ले तौबा कर ले तौबा, एवें जिंदगी ना तू गाल, रब तो सिवा कोई नहीं दुख देवे जो टाल। रब तो सिवा कोई नहीं विच कबर दे बड़ा अंधेरा, कोई नहीं ओथे
साथी तेरा विच कबर दे बड़ा अंधेरा कोई नहीं ओथे साथी तेरा आ जा हुण तू अमल कमाल आ जा हुण तू अमल कमाल कोई नहीं जाना नाल रब तो सिवा कोई नहीं दुख देवे जो टाल रब तो सिवा कोई नहीं आ जा बंदिया रब नु मना ले अल्लाह दे नाल प्यार पा ले कर ले तौबा कर ले तौबा एवें जिंदगी ना तू गाल रब तो सिवा कोई नहीं अल्लाह पाक दा कुरान फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून अगर जन्नत में जाने का इरादा हो तमामी का पहन लो गले में कुर्ता मोहम्मद की गुलामी का आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।